हेलो, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू गड्डी तले। आप दोस्त सोच रहे होंगे कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, तो चलिए इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ डिटेल में शेयर करता चलूँ कि कुछ लोग समझ रहे होते हैं पाकिस्तान के अंदर कि यहाँ पर सिर्फ गाड़ी चलाते हैं, बैठे रहते हैं। तो आप ये चीज़ देख लीजिए कि गाड़ी तो हम ज़रूर चलाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो गाड़ी के नीचे रेत मिट्टी और सिचुएशन है, पहले इसको आप देख लीजिए। यहाँ से जब मैं बाहर निकलूँगा तो मेरी हालत यकीनन ऐसी होगी जैसे वो कौवा जो है ना चूने में लपेटा हुआ होता है। इसका बूस्टर ख़राब है, ये होता है गाड़ी का ब्रेक बूस्टर। अभी हम इसके नीचे गए हैं, इसको खोलेंगे, चेंज करेंगे और नया लगाएंगे। ये है पहले जो हमने चेंज किया था वो वाला, और इस साइड पे जो है वो दूसरा है, इसको भी हम चेंज करेंगे, खोलेंगे। तो चलिए हम इसको जल्दी जल्दी खोल लेते हैं और आप दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर करते हैं। इसके दो नट बोल्ट होते हैं यहाँ पे, तो एक पिन होती है। ये तीन चीज़ें हमने खोली हैं। तो ये बूस्टर जो है, ब्रेक बूस्टर, ये बाहर आ जाएगा। तो इसको खोल के हम जो है इसकी जगह पे नया लगाएंगे। तो चलिए इसको पहले जल्दी जल्दी खोल लेते हैं। ये ब्रेक लेदर होते हैं यहाँ पे गाड़ी के। ये मैं उन दोस्तों के लिए वीडियो शेयर कर रहा हूँ जिनको चीज़ों का पता नहीं है। जो ड्राइवर भाई लोग हैं हमारे, उनको तो इन चीज़ों का पता होता है, सब चीज़ों का। तो ये है सऊदी अरब के अंदर भाई साहब ड्राइवर की लाइफ। जो लोग आसान समझ रहे होते हैं कि बड़ा आसान है ड्राइव करना या पैसा कमाना, तो इतना आसान बिल्कुल भी नहीं है जितना आप लोग समझ रहे होते हैं। ये सारी चीज़ें जो है देखनी होती हैं, जो रोड के ऊपर ख़राब होती हैं अगर, तो हम खुद ही छोटा मोटा काम करते हैं क्योंकि मैकेनिक वर्कशॉप यहाँ से दूर होती है। तो चलिए पहले इस नट बोल्ट को खोल लेते हैं, उसके बाद इसके ऊपर एक और है, उसको खोलेंगे तो ये बूस्टर जो है बाहर निकल आएगा। तो अगर आप दोस्त भाई जो हैं ड्राइविंग के वीज़ा पे आते हैं, तो इस तरह के छोटे मोटे काम आपको आने चाहिए, क्योंकि आपको ये मालूम होना चाहिए कि अगर आपकी गाड़ी में छोटा मोटा काम है तो उसको किस तरीके से करना है। लो जी, पुराना वाला हमने निकाल दिया बाहर और नया वाला जो ब्रेक बूस्टर है वो हमने लगा दिया, क्योंकि पुराने से हवा लीक होती थी और गाड़ी के अंदर जो हवा का लेवल होना चाहिए उससे काफ़ी नीचे चली जाती थी हवा, जिस वजह से हमने इसको चेंज कर दिया। पुराना वाला इधर गाड़ी के अंदर हमने अभी रख दिया है और नया जो है उसको हमने गाड़ी में फिट कर दिया है। अभी हम इसकी करेंगे थोड़ी सी ब्रेक एडजस्ट। वो भाई भी मेरे साथ हैं, तो उन्होंने भी मेरी काफ़ी हेल्प की है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। ब्रेक वगैरह हमने इसकी एडजस्ट कर दी है, वो क्लिप मैंने नहीं लगाया कि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये वाला जो ब्रेक बूस्टर है सामने आप नज़र आ रहा है आपको न्यू लगा हुआ, ये हमने चेंज किया था। इसकी वजह से ब्रेक जो थी गाड़ी अच्छी नहीं पकड़ती थी, काफ़ी कम थी, और हवा का जो प्रेशर है वो लीक हो रहा था, क्योंकि इसके अंदर एक रबड़ होती है जो फट जाती है और फिर इसका हवा का जो लेवल है कम हो जाता है।
तो गाड़ी हो चुकी है रेडी, हम जाने के लिए तैयार हैं। मेरी टीम मेरे साथ आ चुकी है, गाड़ी में बैठ चुकी है। आज की वीडियो आपको कैसी लगी आपने कमेंट की सूरत में लाजमी बताना है, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।